ਮੈਂ ਆ ਜੇ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਛੁਪਾਈ ਨਹੀਂ ਛੁਪ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਅਬ 13 ਵੀਕਸ ਕੇ ਬਾਅਦ 13 ਹਫਤੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਯਾਰ 13 ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ ਆਈ ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਅਗਰ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਬਿਗ ਬੋਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਤੋ ਖੁਸ਼ੀ ਤਾਂ ਦਿਖਾਣੀ ਪੜੇਗੀ ਵੈਸੇ ਮੁਝੇ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਖੁਸ਼ ਤਾਂ ਹੈ ਮਗਰ ਇਨਕੀ ਜੋ 13 ਹਫਤੋਂ ਮੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਸਭ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੈ ਨਾ ਰਿਅਲੀ ਰਿਅਲੀ ਮੁਝੇ ਖਬਰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰਹਿਤੇ ਥੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸਾ ਆ ਰਹਾ ਨਾ ਇਨਕੋ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਆਈ ਕੈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਇਨਕਾ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੈਲਪਲੈਸ ਜਬ ਆਦਮੀ ਫੀਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਥੇ ਮੈਂ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਥੀ ਯਾ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਥੇ ਤੋ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਉਨਕੋ ਆਪਣਾ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਚੈਨਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਥਾ ਤੋ ਬਿਨਾਂ ਸੋਚੇ ਸਮਝੇ ਗੁੱਸੇ ਮੇਂ ਆ ਕੇ ਉਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਮਗਰ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਨੇ ਹਮੇਂ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਕਿ ਯੇ ਗੇਮ ਹੈ ਇਸਕੋ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਪ ਬਾਹਰ ਫਿਨਿਸ਼ ਇਟ ਆਫ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਗੇਮ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਮਾਨਤੀ ਹਾਂ ਕਿ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਹੈ ਦਿਲ ਕੇ ਕੋਈ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਗੇਮ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਬਕਾ ਬੈਡ ਸਾਈਡ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਤੋ ਅਬ ਜਬ ਮੈਂ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਜਸਟ ਲੀਵ ਦ ਗੇਮ ਬਿਹਾਈਂਡ ਔਰ ਆਗੇ ਕਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਏ ਮੈਚੋਰ ਔਰ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਨੇ ਯਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਹਮ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਐਂਡ ਵੀ ਅਗਰੀ ਵਿਦ ਹਿਮ ਉਨਕਾ ਹਮਨੇ ਰਿਸਪੈਕਟ ਰੱਖਾ ਹੈ ਡੈਫੀਨਿਟ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਕੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵੀ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰੈਸ਼ ਹੈ ਯੰਗ ਹੈ ਔਰ ਵਿਕਾਸ ਕਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈ ਤੋ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਕੰਟੈਂਟ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੋਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਮੁਝੇ ਆਪਣੇ ਟੀਨੇਜ ਈਅਰਸ ਕੀ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫਿਲਹਾਲ ਐਸਾ ਵੈਬ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇਖਣਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਰਿਫਰੈਸ਼ਿੰਗ ਰਹੇਗਾ ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਰੀਅਲੀ ਐਕਸਾਈਟਡ ਟੂ ਵਾਚ ਇਟ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਪੈਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁਆ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ ਯਾਰ ਇਤਨਾ ਮਸਤੀ ਇਤਨਾ ਧਮਾਲ ਬਟ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਵਿਕਾਸ ਜੋ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛੇ ਯੂਥ ਕੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸੇ ਸਮਝਤੇ ਹੈਂ ਤੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਸਰ ਆਪ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਆ ਯੇ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਛੁਪਾਈ ਨਹੀਂ ਛੁਪ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਅਬ 13 ਵੀਕਸ ਕੇ ਬਾਅਦ 13 ਹਫਤੇ ਕੇ ਬਾਅਦ 13 ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ ਆਈ ਹਾਂ ਵਾਪਸ ਅਗਰ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਬਿਗ ਬੋਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਮੇਂ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਤੋ ਖੁਸ਼ੀ ਤਾਂ ਦਿਖਾਣੀ ਪੜੇਗੀ ਵੈਸੇ ਮੁਝੇ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਖੁਸ਼ ਤਾਂ ਹੈ ਮਗਰ ਇਨਕੀ ਜੋ 13 ਹਫਤੋਂ ਮੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਸਭ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਰਿਅਲੀ ਰਿਅਲੀ ਮੁਝੇ ਖਬਰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰਹਿਤੇ ਥੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸਾ ਆ ਰਹਾ ਨਾ ਇਨਕੋ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਆਈ ਕੈਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਇਨਕਾ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਹੈਲਪਲੈਸ ਜਬ ਆਦਮੀ ਫੀਲ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਥੇ ਮੈਂ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਥੀ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਥੇ ਤੋ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਉਨਕੋ ਆਪਣਾ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਚੈਨਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਥਾ ਤੋ ਬਿਨਾਂ ਸੋਚੇ ਸਮਝੇ ਗੁੱਸੇ ਮੇਂ ਆ ਕੇ ਉਨ੍ਹੋਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਇਆ ਮਗਰ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਨੇ ਹਮੇਂ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਕਿ ਯੇ ਗੇਮ ਹੈ ਇਸਕੋ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਪ ਬਾਹਰ ਫਿਨਿਸ਼ ਇਟ ਆਫ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਗੇਮ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਮਾਨਤੀ ਹਾਂ ਕਿ ਘਰ ਕੇ ਅੰਦਰ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਹੈ ਦਿਲ ਕੇ ਕੋਈ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਗੇਮ ਐਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਕਾ ਬੈਡ ਸਾਈਡ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਤਾ ਹੈ ਤੋ ਅਬ ਜਬ ਮੈਂ ਘਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈ ਹਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਜਸਟ ਲੀਵ ਦ ਗੇਮ ਬਿਹਾਈਂਡ ਔਰ ਆਗੇ ਕਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਏ ਮੈਚੋਰ ਔਰ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਨੇ ਯਹੀ ਸਮਝਾਇਆ ਹਮ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਐਂਡ ਵੀ ਅਗਰੀ ਵਿਦ ਹਿਮ ਉਨਕਾ ਹਮਨੇ ਰਿਸਪੈਕਟ ਰੱਖਾ ਹੈ ਡੈਫੀਨਿਟ ਸਲਮਾਨ ਸਰ ਕੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵੀ ਐਂਡ अरे माय गॉड मेरी रोटियां इतनी अच्छी बनती थी कि घर वाले लड़ते थे कि शिफाली ही रोटी बनाएगी और उसमें क्या होता था मैंने बोल दिया मैं रोटी बनाऊंगी और कोई काम नहीं करूंगी तो मेरे लिए भी अच्छा था गुजराती हूँ ना तो अच्छे गोल गोल गुजराती फुलके बनाती थी कैमरा एंगल होता था फुलका फूल रहा है और उधर से पहना के बहुत मजा आया मुझे लगता है कि मुझे बीबी डोमेस्टिकेटेड सर्टिफिकेट मिल गया है अब मैं बर्तन मान सकती हूँ मैं कपड़े धो सकती हूँ मैं झाड़ू लगा सकती हूँ थोड़ा बहुत खाना भी बना सकती हूँ मैं पूरा डोमेस्टिकेट हो चुकी हूँ आप लोग इतना सब लोग काम करते थे लेकिन सिद्धांत शुक्ला तो दिखते ही नहीं काम करते मतलब पूरा फ्रीडम एक्चुअली क्या हुआ कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा खराब हो गई
कि हमें पूरी सिंपैथी थी उनके साथ. अब एंड एंड में तबीयत ठीक भी हो गई, फिर भी वो लिबर्टी ले लेते थे कि यार मेरी तो तबीयत खराब है, हम कहते थे चलो कोई नहीं तुम रेस्ट करो हम कर लेंगे. मुझे नहीं लगता फेवरिज्म है, आप जो अपना व्यक्तित्व दिखाते हो वही लोगों को बाहर दिखता है. और फैन फॉलोइंग इस बार आई थिंक हाईएस्ट रेटेड सीजन रहा है और सभी घर वालों की बहुत ही स्ट्रांग फैन फॉलोइंग रही है. तो क्या होता है, एक वीक आप हीरो दिखते हो, एक वीक आप विलन दिखते हो, क्योंकि घर के डायनामिक्स चेंज होते रहते हैं. तो कभी कभी आपको लगता है कि बायसनेस हो रही है, बट ऐसा नहीं है. सी आई थिंक वेरी स्ट्रांगली सिद्धार्थ और आसिम टॉप थ्री में तो है. आरती मुझे लगती है साथ में इनको आजकल, मुझे भी लग रहा है आरती इज गोइंग वेरी स्ट्रांग और आरती मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, तो मैं बिल्कुल चाहूंगी कि वो भी टॉप थ्री में आए. बट इट विल आइदर बी आरती और शहनाज. रश्मि बहुत अच्छी प्लेयर है. या बट आई थिंक आरती और शहनाज. आरती जाने वाली है. आरती और शहनाज. बहुत सारी यादें ताज़ा हुई. बेसिकली ऐसा कहा जाता है कि स्कूल टाइम सबसे अच्छा होता है और आई एम श्योर आप सब भी यही मानते होंगे. जितने लोग मुझे सुन रहे होंगे उनको भी ये लगता होगा कि स्कूल टाइम से बेटर कोई टाइम नहीं होता, बिकॉज उस टाइम पे हम इतने केयर फ्री होते हैं, हमें टेंशन नहीं होती, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती. उस टाइम की टीचर की डांट भी बहुत अच्छी लगती है. और मतलब पता नहीं आप में से बहुत सारे लोग भी होंगे, बट मुझे लगता है मुझसे ज़्यादा मस्ती खोर बच्चा कोई नहीं होगा. मैंने इतनी मस्तियाँ की हैं स्कूल में, अगर मेरे टीचर सुन रहे होंगे तो वो हंस रहे होंगे इस वक्त. ऐसा कोई गलत काम नहीं जो हमने नहीं किया, आप लोगों को नहीं करना चाहिए. दिस इज नॉट अ मोटिवेशन टू डू दैट, मत करना यार. चलो मेंशन करते हैं, थोड़ा लंबा है वो. स्कूल टाइम में ना यार नहीं अच्छा लगता, चलो कर देते हैं. मेरी गर्लफ्रेंड होती थी तो कुछ ऐसी बात हो गई थी कि वो नाराज़ हो गई थी. उस टाइम पे नया नया फिल्म आया था आशिक बनाया आपने, उसमें गाना था मर जावा जावा. हमारे पास उस वक्त एयरपॉड्स आए, ये आईपॉड्स आए नहीं थे, वॉकमैन होते थे तभी. तो वॉकमैन हम लोग स्कूल लेके जाते थे छुप छुपा के, और वॉकमैन में वो गाना रिवाइंड करके मर जावा जावा वाला गाना लगा के 15 अगस्त का सेटअप बना हुआ था. स्पीकर्स लगे हुए थे ग्राउंड में, सेटअप लगाया, एक फ्रेंड को बोला, बोलते बोलते वो पूरा कनेक्शन चैनल था कि एक ने दूसरे को बोला, दूसरे ने तीसरे को बोला. और मैं ऊपर टूम पे खड़ा हुआ था, हमारा स्कूल रेडफोर्ट जैसा था, RSPS आगरा में, तो उसके टूम पे मैं खड़ा हुआ था और पूरे स्कूल में मर जावा जावा गाना बज रहा था. ऊपर टूम पे मैं डांस कर रहा था और सामने ग्राउंड में जो मेरी गर्लफ्रेंड वहाँ पे वो रेसेस टाइम में खाना खा रही थी, बेटा बाद में मेरा दोस्त जिसने प्ले किया था. तो ये ऐसे ऐसे हम लोग बड़े बड़े काम करते थे जस्ट कि वो नाराज़ हो गई तो उसको मनाने के लिए. आप लोग ऐसा सब मत कीजिएगा, अच्छी बात नहीं. हमारी हर रोज रात को पजामा पार्टीज तब भी होती थी, आज भी होती हैं. पजामा पार्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप बहुत केयरफुल रहते हो, मैं पजामे का प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बट स्टिल अच्छा. ओह या, मैंने सबसे पहले उन्होंने बोला पजामा पार्टी एंड मैंने थोड़ा सा कहा ओप्स. She's wearing a pajama sort of something. Yeah, it's the night suit pajama. Thank you so much. तो चेतना कैसा लग रहा है आपको क्लास ऑफ 2020 के बाद, लाइक के साथ? बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही बचपना याद आ गया. निकल ही पा रही हूँ कैरेक्टर से बाहर. How did you like the trailer? You have to tell. Mind blowing, outstanding. They've done a really good job and simultaneously reminds me, जैसा कि आप सब लोगों ने मुझसे पूछा, reminds me of my school days where we used to do certain things जो आप लोगों को नहीं करनी चाहिए. Were you a naughty? Extremely. Okay. Yes. Got the answer. Yeah. Thank you so much. Thank you. Guys, come everyone. Come.
The most sexiest you know, guys, y'all look fabulous on the show, man. Thank you. Having seen some promos, all the very best. And they've been sharing our promo. Oh, thank you. Oh. So cute. Huh? This is the crazy and fabulous cast of Surbhi, Paul, एक पिक्चर क्लिक कर रहे हैं साथ में। Yeah. और मुझे पिक्चर्स चाहिए यार। Before you, I'll talk to everyone else. The look here, right side. Sir, a video. The right side, right side. Right. One of you. Yeah. That's better. Thank you guys. Thank you. One minute. चलो चलो कैसे है सब कोई सेट पे आ जाया करो यार कंजूरमान मुझे मालूम है थोड़ा दूर है बट आ जाया करो सब इतने सारे कैमरास देख के अच्छा लगता है सेटिंग सेटिंग क्लोज टू सेवन मंथ्स अभी हाँ आई थिंक इट्स अ न्यू लाइफ ऑन संजीवनी एंड एक लीप आया है बट टुनाइट इज स्पेशल बिकॉज ऑफ डीजे फर्स्ट शी इज टेलिंग अस अबाउट द लीप सो व्हाट हैपेंड इन द लीप कितने साल का लीप था ये बताओ तो कितने साल का लीप है तीन साल किसी के मेरा हीरो और मैं अलग हो गए मेरी शादी पे नहीं आया शादी में उसी के साथ करने वाली थी लेकिन वो मंडप पे आया नहीं तो अब मेरे को दूसरा लड़का मिल गया है अरे वाह और दूसरा लड़का कौन आया हीरो नया गौरव जी गौरव चोपड़ा गौरव चोपड़ा गौरव वेरी गुड बट एनीवे टुनाइट इज ऑल अबाउट क्लास ऑफ 2020 Big Boss, Class of 2020. What Big Boss? Listen, how do you keep juggling between so many See, things? We will not discuss. मैं आप लोग के सवाल इनसे पूछ लेती हूँ. हाँ? How do you juggle with? फिर हमें बेमतलब जैसे दोस्तों को भी मिल लेते हो कैसे करते हो यार? क्या है ना मेरे ना दो बेमतलब के दोस्त हैं. एक का नाम है पर्ल बी पुरी दूसरे का नाम है सुरभि चांगना मैं इनके घर कभी कोई काम वाम तो करा नहीं मैंने आज तक नहीं दिख पता नहीं करें। सब करेंगे क्या नहीं करेंगे और मन बहुत करता करेंगे लेकिन व्हाट हैपेंस इज दे बोथ आर देयर फॉर मी ऑल द टाइम एंड आई एम देयर फॉर देम ऑल द टाइम आई नो ऑलवेज ऑलवेज ये हम कितने भी टायर्ड क्यों ना हो बट आई नो आई रिमेंबर संजीवनी का लॉन्च था एंड वीजी वाज देयर आज क्लास ऑफ 2020 का है एंड आई एम अराउंड ऑलवेज देयर फॉर ईच अदर चलो चलो अगर हम बात करें कॉलेज लाइफ की तो आप कितना
मैं यार बॉम्बे की लड़की हूँ, बॉम्बे गर्ल हूँ. मैंने अपना सारा कॉलेज, स्कूल, MBA, बहुत ज़्यादा पढ़ाई हो गई, सब कुछ बॉम्बे से किया है. बट आई हैव नेवर एंजॉयड कॉलेज लाइफ वेरी ऑनेस्टली, क्योंकि मैं यार मैंने I was given a job while I was doing MBA. हमारे हिस्से का हमारे हिस्से की सारी कांडीगिरी शुभवी ने करी है. सारी कांडीगिरी शुभवी ने करी है. Did you not enjoy college life? Because I was also working while I was studying. Even I was working while I was studying. Ladies, come to me. तो मैंने इतना कुछ बंक वंक भी नहीं किया यार. मैं अच्छे स्टूडेंट थी. मैं तो कॉलेज में भी बहुत अच्छी स्टूडेंट थी. मैं आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट थी. I should only stand outside college. I figured. When you said outstanding. Yeah. Thank you guys. Okay, bye. Thank you. Lots of love. बोलो हेलो इनको बोलो. हेलो. आप इनको पहचान नहीं पाएंगे. इनका जो लुक होता है वो इतना डिफरेंट होता है. आदत हो गई. कभी कभी ऐसा लगता है ये वही है. ये है अनुराग की माँ. आई नो, वो बोल रही थी ना इतनी छोटी उम्र में मम्मी. नो चांस. व्हाट टू डू नाउ. मैं पोता बनके चल. नहीं तुमने ये बहुत बार बोला.